बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मौसम सरमा में अक्सर लोग खांसी का शिकार हो जाते हैं और डॉक्टर्स के पास जब वो जाते हैं तो वो एक शिकायत करते हैं कि जी मुझे ठसके वाली खांसी है, इरिटेटिव खांसी है, गले में खराश होती है, धूल की वजह से मुझे ऐसा हो रहा है। तो ऐसे मरीज़ों के लिए होम्योपैथिक की दवा रिमिक्स अगर इस्तेमाल की जाए, रिमिक्स को 200 ताकत में अगर इस्तेमाल किया जाए तो ये मरीज़ बहुत जल्द अल्लाह के इज़्न से ठीक हो जाते हैं।